दोस्तों, तो आज हम आए हैं चार भुजा। तो चार भुजा के ऐसे दृश्यों को आज हम देखेंगे और वाकई में हमारा पुण्य जागृत हुआ है जो हम चार भुजा धाम में आए हैं। ये चार भुजा धाम वाकई में देखने लायक है और शायद पवित्र स्थल, और वाकई में यहाँ भी अनेकों राज हैं और शायद बड़ा प्राचीन। आप देख सकते हैं कितने लोग आए हैं। अगर आप वाकई में भक्ति और प्रेम और श्रद्धा को समझना चाहते हैं तो इस स्थल को ज़रूर देखें। परमात्मा के कितने अवतार हुए, कितने अंशज हैं, उन सबको आप देख सकते हैं। जय चार भुजा। हम चलते हैं नीचे की ओर। चलिए हम पूरी फेरी दे देते हैं, क्योंकि ये स्थल शायद आने का बड़ा ही दुष्कर मौका मिलता है ऐसे तो, क्योंकि जब भगवान बुलाते हैं तभी तो आना पड़ता है। कृष्णं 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 गोविंदं कृष्णाय, कृष्णं गोविंदं कृष्ण।